हेलो सर, कैसा लग रहा है आपको अभी सेशन के बाद? बहुत बेटर लग रहा है मेरे को, काफ़ी लाइट फील हो रहा है। ओके हाँ, पहले जो स्टिफनेस थी अब चली गई है काफ़ी हद तक। ओके ओके ओके। अब बहुत बेटर फील हो रहा है मेरे को। अच्छा अच्छा अच्छा। कपिंग से कैसा लग रहा है? कपिंग कायरो? कायरो के बाद अब ऐसा लग रहा है बॉडी मेरी खुल गई है काफ़ी। ओके ओके ओके, मतलब फर्स्ट सेशन ही आपका, फर्स्ट सेशन में इतना सही लगा आपको? हाँ, फर्स्ट सेशन में काफ़ी रिलीफ आ गया मेरे को। ओके काफ़ी ओके, टाइम से जो पेन था बेटर हो गया। ठीक है, रिकमेंड करना चाहोगे? हाँ बिल्कुल, डॉक्टर रजत ने मेरे को काफ़ी अच्छे से कपिंग वगैरह फिजियोथेरेपी हर चीज़ करी है। ओके ओके ओके, थैंक यू सर, थैंक यू। ठीक है।